बोनलेस की स्टिक बन रही है। कितने की है भाई प्लेट? ये चिकन 480 रुपये की। ये चिकन स्टीक, ये चिकन स्टीक इसका कितने का बर्गर? क्या स्टेक 480। सैंडविच में भी लगा देते हैं, सैंडविच में भी लगा देते हैं। जी सैंडविच में भी यही लगता है। अच्छा है। हाँ फिंगर खत्म हो गया। ये खत्म हो गया फिंगर। हाँ ये किसी खिला अच्छा क्या खिला रहे हो ना किसी बशेरन हो या बशेरन किसी को खिला रहे होते यहाँ पे ना है गर्म हो जाता ठीक रेडी हो चुकी है। 480 रुपीज़ है ना प्राइस? ये 580 वाली 580 वाली। इसके 580 क्यों है? इसमें क्या? इसमें चिकन पीस और फ्राई ज़्यादा। प्राइस ज़्यादा रिंगर पीस डाला है। फिंगर पीस 480 वाली में भी होता अच्छा सही है। वाह है। ठीक हो गया।